अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जवेदुल्ला और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एम खान परदेसी। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे अपनी कुल्हाड़ी को जो है कैसे तेज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास औजार हैं तो दोस्तों, अगर आप लुहार हैं या आपको दोबारा काम करने का शौक़ है तो ये वीडियो आपके लिए। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों, आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये मेरे पास कस्टमर की कुल्हाड़ी है और मेरे पास तेज़ होने के लिए आई है। इस वक्त इसका मुंह जो है और इसकी धार जो है बुरी तरह टूट चुकी है। अब मैं इसको रिपेयर कर रहा हूँ। देखो दोस्तों, इसका धार जो है बिल्कुल बुरी तरह से टूट चुकी है। अब मैं इसको जो है बहुत अच्छे तरीके से रिपेयर करके आपको सिखाता हूँ। अब हमारी भट्ठी में आग जल गई है। बहुत जल्द हम अपनी कुल्हाड़ी को जो है भट्ठी के अंदर डालेंगे गर्म करने के लिए। अब हम अपनी कुल्हाड़ी जो है गर्म करने के लिए भट्ठी के अंदर डालेंगे। तो हम अब अपनी कुल्हाड़ी का मुंह जो है उसका डिज़ाइन बना रहे हैं और उसकी कटाई कर रहे हैं जहाँ से ख़राब है। अब हमारी कुल्हाड़ी की जो है कटाई हो चुकी है। अब हम दोबारा गर्म करने के लिए रख रहे हैं। अब हम अपनी कुल्हाड़ी की जो है ठपाई कर रहे हैं। दोस्तों, हथौड़ा आपने जो है धार पे चलाना है। इस तरह, जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ, सीधा नहीं चलाना। अब हम दोबारा गर्म कर रहे हैं। गर्म हो चुकी है। अब हम उस पर हथौड़ा चला रहे हैं जो बाकी रह गई थी धार। अब हम अपनी कुल्हाड़ी की धार की जो है सिधाई कर रहे हैं। ठपाई करते वक्त जो है टेढ़ी हो जाती है। अब हमारी कुल्हाड़ी की जो धार है बिल्कुल सीधी हो चुकी है। अब हम उसको टेम्पर लगा रहे हैं। दोस्तों, टेम्पर लगाते वक्त आपको बहुत ध्यान रखना होगा कि कुल्हाड़ी ज़्यादा भी गर्म ना हो। ज़्यादा गर्म होगी तो फिर जो है टूट जाएगी, टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। अब हम पुरानी रेती जो है इस्तेमाल कर रहे हैं। जब पुरानी रेती काटेगी लोहे को, थोड़ा सा भी काटेगी ना, तो फिर हमारी टेम्पर जो है बिल्कुल ठीक से लग जाएगी। दोस्तों, इसका लोहा जो होता है दो किस्म का होता है, और एक सख्त होता है और दूसरा नरम होता है। अब इस कुल्हाड़ी का जो लोहा है वो बहुत सख्त है। अब हमारी कुल्हाड़ी जो है रंग चेंज कर गई है। इसको रंग चेंज करने देना है। दोबारा पानी में नहीं डुबाना है इसको।
अपनी कुल्हाड़ी को जो है तेज़ कर रहे हैं सैरन मशीन पे। दोस्तों आपने एक बात ध्यान में रखनी है, अगर आपके पास सैरन मशीन नहीं है तो आप जो है कुल्हाड़ी की ठपाई करेंगे और उसको उसी वक्त अपनी रेती से जो है तेज़ करेंगे और बाद में टेम्पर लगाएंगे, क्योंकि पहले टेम्पर लग गई तो फिर जो है रेती इस पर काम नहीं करेगी, सैरन मशीन काम करती है। पहले आपने जो है ठपाई करनी है और बाद में जो है रेती से तेज़ करना है और फिर इसको टेम्पर लगाना है। अब हमारी कुल्हाड़ी जो है तेज़ हो रही है। दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है जो लोहार काम करते हैं और उनको लोहार का लोहार का लोहार का काम करने का बहुत शौक़ है, तो ये वीडियो उनके लिए है जिनके पास औजार मौजूद हैं और उनको शौक़ है लोहार का काम करने का। तो हमारी कुल्हाड़ी जो है बिल्कुल तेज़ हो गई। अब हम उसको जो है दस्ता डाल रहे हैं। दस्ता थोड़ा मोटा है इसलिए थोड़ा पतला किया, अब दोबारा से जो है पतला कर रहे हैं। बिल्कुल अब फिट आ गया है। अब हम अपनी कुल्हाड़ी को जो है दस्ता उसके अंदर डाल रहे हैं। दस्ता बहुत अच्छी लकड़ का है, काऊ का है। हम कटाई कर रहे हैं। कटाई हो गई दोस्तों। अब हम अपने कुल्हाड़ी को जो है चेक करेंगे कि ये ठीक से काम करती है कि नहीं।